गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं संजय कुमार आज आपके लिए एक डेमो लेके आया हूँ जिसमें कि अभी मेरे सामने आप देख रहे हैं एक माइडिया कंपनी का कन्वेक्शन माइक्रोवेव है। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती है कन्वेक्शन माइक्रोवेव को चलाने में। जैसे जैसे दुनिया बदल रही है वैसे वैसे काफ़ी माइक्रोवेव एडवांस होते जा रहे हैं। तो जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ज़्यादा बातें ना करते हुए मैं डायरेक्ट अपने पॉइंट पे आता हूँ। आप जैसे कि देख रहे हैं, मैं पहले इसके सारे फंक्शन दिखाता हूँ आपको। जो इसकी जो जैसे हमने ट्रे लगानी है सब कुछ हमने इसको फिट कर देते हैं। मैंने निकाला इसे, सामान को निकाला, इसको साइड रख दिया, इसको मैंने बंद कर दिया। इसे इसके अंदर इसकी ट्रे होगी वो हम इसको फिट करेंगे इसके साथ। ये मेरा अपना सामान, ये सामान को ये प्लेट है इसके ऊपर आएगा, इसको हमने लगाया। इसको हम इस तरह से लगा देंगे, लगा के इसको बंद कर देंगे हम। ये सामान हटा देंगे यहाँ से। हाँ तो दोस्तों, अब हम इसकी वर्किंग जानेंगे। वर्किंग से पहले हम देख लेंगे हमारा माइक्रोवेव ऑन है। हमारा यहाँ टाइमिंग शो कर रहा है 00 हमारी टाइमिंग आ रही है हमारी। इसमें जो फंक्शन है, फंक्शन दिखाता हूँ आपको। फंक्शन है इसमें माइक्रोवेव, ग्रिल, कन्वेक्शन, कॉम्बी, प्लस आप देख रहे हैं इस पर, और आपको मैं क्लियर दिखाता हूँ आपको। जैसे कि वेजिटेबल, फिश, मीट, पास्ता, पोटैटो, सूप, रोस्ट, ब्रेड, केक एंड पिज़्ज़ा। ये इसके ऑटो कुक मेन्यू है। ऑटो कुक मेन्यू के लिए मैं आपको एक मैनुअल आपको सेंड कर दूंगा जो कोडिंग वाइज चलते हैं। उसमें आपके सारे मेंशन होंगे। आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरी ईमेल आईडी पे। मैं आपको मेल आईडी भी अपने वीडियो के साथ सेंड कर दूंगा। आप मुझे मेल कर दीजिएगा, मैं उस पर आपको सारे मैनुअल आपको सेंड कर दूँगा उसके। इसके बाद नीचे आते हैं, नीचे आपको दिखाते हैं। नीचे रीहीट, डिफॉरेस्ट, स्टॉप एंड स्टार्ट 30 सेकेंड प्लस। मैं आपको दिखाना चाहूँगा जैसे कि इस समय आपको सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे माइक्रोवेव से। माइक्रोवेव दिखाता हूँ मैं आपको। माइक्रोवेव के लिए माइक्रोवेव के बटन को प्रेस करेंगे। यहाँ आपको टाइमिंग शो करेंगे, यहाँ पावर शो करेगा इसका जो P100, इसका जो भी टेम्परेचर शो कर रहा है P100 शो कर रहा है। ऊपर इसके आप देख रहे हो आप यहाँ पे माइक्रोवेव का आइकन शो कर रहा है, माइक्रोवेव का आइकन आ रहा है यहाँ पे। हमने दोबारा इसको प्रेस करेंगे, इसका टेम्परेचर कम होता जाएगा 80, 50, 30 एंड 10। इसका टेम्परेचर आ गया। हम इसके लिए कोई भी एक टाइमिंग शो सेट कर देंगे। हम 12 सेकंड की टाइमिंग सेट कर दी एंड स्टार्ट। हम स्टॉप कर देंगे। ये तो हमारा माइक्रोवेव। हम माइक्रोवेव में अपने खाने को कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसके टेम्परेचर किस प्रकार से हम सेट कर सकते हैं, आपको इसकी यूजिंग है। मैं आपको दोबारा एक बार सेट करके दिखाता हूँ, दोबारा यूज़ किया इस्तेमाल बताता हूँ आपको। माइक्रोवेव के बटन को प्रेस करना है, पावर शो करेगा आपको 100 पावर के टाइम से पे चल रहा है। माइक्रोवेव का आइकन आ रहा है, टाइमिंग सेट करनी है हमें एंड स्टार्ट कर देना है और स्टॉप कर देना है हमें। ओके, देन ग्रिल। अब हम अगला फंक्शन हमारा ग्रिल का आइकन पे, हम ग्रिल के आइकन पर प्रेस करेंगे। हम G1 आ रहा है, आइकन शो कर रहा है ग्रिल का ऊपर। इसको टाइमिंग सेट करनी है हमें, ग्रिल के आइकन को कितनी देर तक हमें किस प्रोडक्ट को हमें ग्रिल करना है, किस सामान को। हम स्टार्ट कर देंगे टाइमिंग सेट करके। हमारा स्टार्ट हो गया, ग्रिल का आइकन ब्लिंक कर रहा है। हमें इससे पता चल जाएगा कि हमारा ग्रिल काम कर रहा है। इसको स्टॉप कर देंगे हम। स्टॉप करने के बाद सेम कन्वेक्शन पे प्रेस करेंगे हम। कन्वेक्शन में भी सेम उसी की तरह आपको यहाँ पे टेम्परेचर शो करेगा इसका 120 सेल्सियस। ऊपर ग्रिल का आइकन, ऊपर कन्वेक्शन का आइकन शो कर रहे हैं। हम टाइमिंग दे देंगे इसे, टाइमिंग देके स्टार्ट कर देंगे एंड स्टॉप। ये तो हमारा कन्वेक्शन। अब है हमारा कॉम्बी। कॉम्बी में क्या है, आपको एक साथ माइक्रोवेव और ग्रिल दोनों चलाने हैं, या ग्रिल और कन्वेक्शन चलाना है, या माइक्रोवेव, ग्रिल, कन्वेक्शन तीनों आपको एक साथ चलाने हैं। ये आपको डिसाइड करना होगा। स्टार्ट करते हैं। C1 में आपका है माइक्रोवेव प्लस कन्वेक्शन, दो आइकन शो कर रहे हैं दोनों के। दोबारा प्रेस किया। C2 हमारा माइक्रोवेव प्लस ग्रिल, हमारे दोनों शो कर रहा है C2 में। हम कॉम्बी को दोबारा प्रेस करेंगे। C3 हमारे कन्वेक्शन प्लस ग्रिल शो कर रहा है। अब इसको दोबारा प्रेस किया। C4 में हमारे तीनों प्रेस कर रहे हैं, हमारे तीनों एक साथ काम करेंगे। इसको हमने टाइमिंग दे देंगे। हम टाइमिंग देकर हमने स्टार्ट कर दी और हमारा स्टार्ट हो गया। हम इसको स्टॉप कर देंगे। अब आता है हमारा ऑटो कुक मेन्यू। ऑटो कुक मेन्यू के लिए मैंने जैसे को बताया, मैं आपको इसके कोड सेंड कर दूंगा। आप उससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। आप उससे अपनी ऑटो कुक मेन्यू को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा रीहीट में हम आते हैं। रीहीट को हमने प्रेस किया। रीहीट H1 आ रहा है, H1 प्लस माइक्रोवेव का आइकन शो कर रहा है ऊपर। ऑटो कुक मेन्यू है। हम इसको जूम करके देखते हैं। जो कुछ फंक्शन लिखे हुए हैं यहाँ पे इसके। रीहीट H1 पे आपको शो कर रहा है ऑटो रीहीट, H2 पे डिनर प्लेट, देन H3 पे कॉफ़ी, H4 पे रोल आपका शो कर रहा है। हमने अभी H1 किया। H1 पे करने के बाद ये ब्लिंक कर रहा है। हम इसको स्टार्ट प्रेस करेंगे। यहाँ पे स्टार्ट प्रेस करते हैं, ये स्टॉप हो जाएगा हमारा ब्लिंक करना। हम यहाँ पे जो भी है रीहीट को दोबारा प्रेस करेंगे। हमारे जो भी इसको जितना भी वेट हमें देना है, G आ रहा शो कर रहा है नीचे, G 150 G यानी ग्राम, 150 ग्राम, जितना भी इसको वेट हमें देना है, जो भी हमने सामान रखा है उसके वेट के अकॉर्डिंग इसको हम सेट करेंगे। सेट करने के बाद इसको हम स्टार्ट कर देंगे। ये ऑटो टाइमिंग आपकी ले लेगा और ये स्टार्ट हो जाएगा आपका। देन स्टॉप।
देन नेक्स्ट आते हैं हम H2 पे। जैसे कि मैं आपको बताया था अभी, नीचे इसके H2 प्रेस हो रखा है, नीचे H2 ऑप्शन से, H2 ऑप्शन पे आते हैं हम। H2 पे सेम स्टार्ट प्रेस करेंगे, देन अगेन रिपीट, वेट, देन स्टार्ट। ओके, देन स्टॉप करेंगे हम। नेक्स्ट हमारा H3 पे आने के बाद स्टॉप। देन हमें इसको कप शो करना है। हमारा H3 हमारा कॉफ़ी, H3 हमारा कॉफ़ी है। कॉफ़ी में इसको सेट करना है कि हमें कितना कप कॉफ़ी लिया है, कप के अकॉर्डिंग सेट करेंगे इसको प्रेस करके, फिर स्टार्ट कर देंगे हम, देन स्टॉप। ये हमारा कॉफ़ी का था। देन रोल में आपको सेम वैसे ही चलेगा जैसे कॉफ़ी में था। रोल में हमने H4 पे आपका रोल है, H4 पे आपका रोल है, हमने स्टार्ट किया, ब्लिंक करना बंद, अगेन इसको रोल कितना दिया है, सेट एंड स्टार्ट। ओके, देन हम आते हैं डिफॉरेस्ट पे। डिफॉरेस्ट पे हम डिफॉरेस्ट प्रेस करेंगे, डिफॉरेस्ट हम प्रेस किया, D1 शो कर रहा है। D1 सेट करने के बाद हम इसको टाइमिंग सेट कर देंगे, जो भी हमें टाइमिंग चाहिए होगी, करने के बाद स्टार्ट कर देंगे एंड स्टॉप। देन डिफॉरेस्ट में आपको दोबारा जूम कर दिखाता हूँ डिफॉरेस्ट में क्या क्या आपका फंक्शन। डिफॉरेस्ट में बाय टाइमिंग ले रहा है, देन सेकंड ले रहा है आपका बाय वेट ले रहा है आपका, एंड थर्ड ले रहा है आपका ग्राउंड मीट, और फोर्थ है आपका D4 में आपका सी फूड्स के लिए। ओके, वापस आते हैं हम अपने प्रोग्राम पे हम फिर अपने D2 पे आते हैं। D2 पे आने के बाद हम इसको बाय वेट है, वेट मांग रहा है, हम वेट देंगे इसको, वेट जो भी है जितना वेट इसको सेट करना है एंड स्टार्ट। ओके, अब स्टॉप कर देना हमें। देन इसके बाद हमें D3 पे करना है। D3 पे क्या हमने D3 पे करने के बाद ग्राउंड मीट शो कर रहा है, उसका जितना भी वेट है हमारे मीट का, मीट डाला, उसका वेट डाला हमने एंड स्टार्ट कर दिया, देन स्टॉप। देन D4 पे क्या हमने D4 पे करने के बाद सेम हमने वेट डाला एंड स्टार्ट कर दिया। हमारे सी फूड्स के लिए हम इसे वेट मांगते हैं, हमने इसको वेट दिया। देन नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको किसी भी प्रोग्राम का आपको अपनी टाइमिंग बढ़ा 122 पे सेट है, 122 प्लस प्लस प्लस, ये हमारा क्या है, इसको प्रेस कर रहे हैं तो हमारी टाइमिंग बढ़ती जा रही है हमारी। ओके, देन स्टॉप। ये तो हमारा कन्वर्शन माइक्रोवेव जो माइडा कंपनी का है 20 लीटर में, इसकी ये डेमो थी। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।